हेलो गाइस, मैं एक्टिव सलमानी। ये जो जुपिटर हमने खोली थी डेंट पेंट के लिए, ये कंप्लीट हो चुकी है, स्टार्ट भी हो गई है, पेंट भी हो गया है गाड़ी पे। सीट बनने के लिए गई हुई है, सीट आएगी और रखी जाएगी, बाकी गाड़ी कंप्लीट हो जाएगी। पूरी एकदम फर्स्ट क्लास हो गई है, कलर डेंट पेंट से बढ़िया। कार्बोरेटर भी हमने नया डाला है इसमें। इंजन की साउंड बहुत अच्छी हो गई।